अरे भाई, अगर छींकते वक्त हेलीकॉप्टर स्टार्ट हो रहा है तो थोड़ा अलर्ट हो जाओ। जोर से छींकने पर सीने की हड्डियों पर बहुत जोर पड़ता है और सुपरमैन बनकर छींक मार दी तो पक्का पसली में दरार आ सकती है। अंदाजा लगाओ, एक छींक 100 मील प्रति घंटा की रफ्तार से निकलती है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि छींकते वक्त डर के मारे दम निकल जाए। बस इतना याद रखो, कभी जोर से छींक मारी और पसली में तकलीफ हुई तो समझो मामला गड़बड़ है। तो अगली बार छींक आए तो ख्याल रखना। और जोर से छींक मारने का बहुत शौक है तो पहले डॉक्टर से सलाह ले लो। छींको, मगर होशियारी से।